लगातार 3 दिनों से नागदा अंचल सहित आसपास के क्षेत्रों में लगातार हो रही तेज बारिश ने जनजीवन अस्त व्यस्त कर दिया है। लगातार वर्षा से चंबल नदी में उफान आ गया है, जिसके चलते नदी तट पर स्थित मां चामुंडा की प्रतिमा पूरी तरह जलमग्न हो चुकी है। नदी का जल स्तर इतना बढ़ गया था कि पानी का मंदिर की छत को छूते हुए बह रहा था, लेकिन शाम तक पानी उतर गया। नदी किनारे बसे गाँव भगतपुरी के कई किसानों के मोटर पंप तेज बहाव में बह गए। वहीं गाँव अमलाउदिया में भी बारिश से नुकसान होने की जानकारी सामने आई है। खेतों में पानी भरने से फसलें पूरी तरह डूब चुकी है, जिससे किसानों को भारी नुकसान की आशंका है।